हेलो फ्रेंड्स, मौसम में बदलाव आते ही हमारे शरीर में भी बदलाव आते हैं। सर्दी, खांसी, कफ, बुखार ये आम बात हो जाती है। इसको हम घर के ही औषधियों से हम कैसे ठीक कर सकते हैं, इसके लिए मैंने आज आपके लिए काढ़ा बनाया है। तो आइए हम लोग देख लेते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स। फ्रेंड्स, मैंने यहाँ लिए दालचीनी 2 से 3 स्ट्रिप, अजवाइन लिए मैंने यहाँ हाफ टीस्पून, साथ ही मैंने 7 से 8 तुलसी के पत्ते लिए हैं। अगर बड़े पत्ते हो आपके पास तो आप 4 या 5 पत्ते ले सकते हैं। 3 मैंने यहाँ इलायची ली है छोटी वाली, 4 मैंने यहाँ लौंग ली है और 8 से 10 ली है काली मिर्च। साथ ही मैंने यहाँ लिया है आधा इंच अदरक का टुकड़ा, 1/4 टीस्पून मैंने काला नमक लिया है, गुड़ लिया है पाउडर फॉर्म में लिया है इसलिए 2 टीस्पून लिया है। इसी के साथ मैं हल्दी पाउडर लिया है हाफ टीस्पून। सबसे पहले हम एक पैन को गरम करने रखेंगे और इसकी फ्लेम हमें बिल्कुल मीडियम रखनी है। इसके अंदर हम 1 ग्लास पानी डालेंगे, फ्लेम को हमें बिल्कुल भी बढ़ाना नहीं है। और उसके बाद हम इसके अंदर लौंग, इलायची और काली मिर्च तीनों को कूट लेंगे। कूट कर डालने से इसका जो फ्लेवर है काढ़े में बहुत अच्छी तरीके से आता है, इसलिए हम इन्हें कूट कर डालेंगे। तो ये देखिए तीनों इंग्रेडिएंट कूट चुके हैं। इसको हम प्लेट में निकाल लेते हैं और इसी के साथ हम इसके अंदर अदरक जो है उसको भी साथ में कूट लेंगे। फ्रेंड्स, हमारे सारे इंग्रेडिएंट्स जो है वो एंटीबायोटिक हैं, जिसकी वजह से हमारा जो कफ है या सर्दी है, बुखार है या बॉडी पेन है, उसमें बहुत जल्दी रिलीफ मिलता है। अब हम इन सबको उबालेंगे। तो ये देखिए मैंने इसमें मिर्ची, लौंग, इलायची, अजवाइन, तुलसी के पत्ते ये सब मैंने डाल दिए। इसी के साथ हम इसमें अदरक भी डाल देंगे और इन सबको हम तब तक उबालेंगे जब तक इसका पानी बिल्कुल आधा नहीं हो जाए। तो ये देखिए इसमें अब उबाल आना स्टार्ट हो गया है और जैसे ये उबलने लगेंगे इस टाइम हम इसके अंदर डाल देंगे हल्दी पाउडर। फ्रेंड्स, आप सभी जानते हैं हल्दी पाउडर जो है वो एंटीबायोटिक का काम करता है। साथ ही मैंने इसमें गुड़ डाला है, मुझे ये पाउडर फॉर्म में मिला है। अगर आपको ऐसा ना मिले तो आप छोटे 2 डल्ले अगर आप गुड़ के डाल देंगे तो भी आपका काम हो जाएगा। अगर पुराना गुड़ मिलता है तो वो बहुत ही अच्छा काम करता है। आप देख सकते हैं काफ़ी हद तक ये उबल चुका है, रिड्यूस हो चुका है। और अब हम इसके अंदर डालेंगे काला नमक और उसके बाद हम इसे सिर्फ 1 से 2 मिनट ही बॉईल करेंगे। उसके बाद हमें बहुत ज़्यादा उबालना नहीं है और गैस को हम बंद करके ठंडा कर लेंगे इसे। तो ये देखिए काढ़ा हमारा बिल्कुल ठंडा हो चुका है और अब हम इसे कांच के कंटेनर में छान लेंगे। इसको आप 2 से 3 दिन के लिए बना कर रख सकते हैं और इसे हमें बाहर ही रखना है। आप ग्लास के जार में इसे रखिए, ये बिल्कुल भी खराब नहीं होता है। फ्रिज में इसे हम बिल्कुल नहीं रखेंगे। छोटे बच्चों को हम 1 चम्मच दिन में 3 बार देंगे और बड़ों को 2 चम्मच दिन में 3 बार। इससे आपको बहुत ही जल्दी आराम मिलेगा और तबीयत में भी सुधार होगा। आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइए, कमेंट सेक्शन में आपका वेट करूंगी। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि सभी नए वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको तुरंत मिल जाएं।